मौसम विभाग ने बारिश की जताई संभावना। मंगलवार को शाम करीब 4 बजे मौसम विभाग ने आगामी 8 और 9 मार्च के लिए उत्तराखंड के विभिन्न जिलों में बारिश का पूर्वानुमान जारी किया है। राज्य में सक्रिय हो रहे पश्चिमी विक्षोभ के कारण मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा। मौसम विभाग की माने तो अगले 4 दिन तक तापमान में लगातार बढ़ोतरी होगी, जबकि 8 और 9 मार्च को प्रदेश के पर्वतीय जिलों में हल्की बारिश की संभावना जताई जा रही है।